बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने योगा चैनल में। आज हम बात करेंगे कि कफ रोगों को कैसे दूर किया जाए। जिन भी व्यक्तियों के शरीर में बहुत ज़्यादा कफ रहता है उन्हें सबसे पहले तो गेहूं की रोटी खा लेना बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। कुछ दिन तक गेहूं की रोटी ना खाएं या एक जब तक ठीक नहीं होते उन्हें बाजरे की रोटी खानी चाहिए। और इसके साथ गुड़ का सेवन जरूर करना चाहिए। गुड़ हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। कफ का नाश करने के लिए गुड़ का बहुत ही अच्छा प्रयोग शास्त्रों में बताया गया है। तो आप गुड़ का सेवन जरूर करें और भोजन में बाजरे की रोटी खाएं। घी बहुत ही कम और भैंस का दूध हो सके तो ना पियो, और पीना ही हो तो 200 ग्राम दूध के अंदर 300 ग्राम पानी डालकर उसमें आधा चम्मच हल्दी डालें और उसे अच्छी तरह उबालें। उसके बाद उस दूध का सेवन करें। भोजन में च्यवनप्राश का सेवन करें, उसके साथ अदरक का सेवन करें। तो इससे आपको निश्चित रूप से कफ रोगों में लाभ होगा। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।